सुबह 4 से 5 बजे का समय जो होता है हमारे बॉडी टेम्परेचर का सबसे लोएस्ट होता है, और ऐसे में अगर हम एसी और फैन डायरेक्ट फैन के नीचे सोते हैं तो हमें अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, कफ, कोविड-19 होने का चांसेस बढ़ जाता है। ऐसे लोग जो जिनकी खांसी ठीक नहीं हो रही है और डायरेक्ट फैन के नीचे सोते हैं या एसी ऑन करते हैं, एक बार आप 1 से 1.5 महीने तक एसी बंद करके देखें, फ़ैन ऑफ करके देखें। मैं गारंटी बोलता हूँ कि आपका ये जो खांसी का प्रॉब्लम है और कफ कोल्ड का प्रॉब्लम ये ठीक हो जाएगा।